एक दिन महर्षि वाल्मीकि तमसा नदी के किनारे शांत मन से भ्रमण कर रहे थे। चारों ओर प्रकृति बहुत सुंदर थी। नदी का स्वच्छ जल, पेड़ों पर हरियाली और पक्षियों की मधुर आवाजें वातावरण को और भी पवित्र बना रही थीं। उसी समय ऋषि की दृष्टि दो पक्षियों पर पड़ी। दोनों प्रेम में मग्न होकर उड़ रहे थे। उनकी उड़ान में आनंद, निश्चल प्रेम, जीवन की सुंदरता झलक रही थी। अचानक वहां एक शिकारी आया। उसने बिना सोचे बाण चला दिया। तभी नर पक्षी धरती पर गिरा और उसकी मृत्यु हो गई। मादा पक्षी करुण स्वर में रोने लगी। उसका विलाप इतना दर्द भरा था कि किसी का भी हृदय पिघल जाए। दुख और वेदना में ऋषि वाल्मीकि के मुख से निकला, हे निषाद, तू कभी सुख ना पाएगा क्योंकि तूने प्रेम में मग्न पक्षी को मार डाला। यह कोई साधारण वाक्य नहीं था, बल्कि कविता के रूप में भावों से जन्मा पहला श्लोक था। महर्षि वाल्मीकि आदि कवि कहलाए। राधे राधे।